अरे क्या आप मेरी मम्मा हो? नहीं बिल्ली बेटा। क्या आप मेरी मम्मा हो? नहीं नहीं। फिर क्या आप मेरी मम्मा हो? हाँ चिंटू बेटा। मम्मा। क्या आप मेरी मम्मा हो? नहीं टॉमी बेटा। फिर क्या तुम मेरी मम्मा हो? हाँ टॉमी बेटा। मम्मा। मैं भी अपनी मम्मा को ढूंढता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारी मम्मा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में रेड हार्ट भेज दो। अरे मेरे मुर्गी बेटा, तुमने मुझे ढूंढ लिया। मम्मा।